सभी दोस्तों को नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल। दोस्तों यह सोलानियम वर्जियम के नाम से इसे जानते हैं या इंडियन नाइट शेड के नाम से। यह खांसी, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, इनकी पत्तियां या बीजों का काढ़ा या रस निकालने में मदद करता है। बुखार में मट्ठे और अदरक के साथ में इसे दिया जाता है। जड़ों और पत्तियों का लेप दर्द वाली जगह पर लगाने पर आराम मिलता है। जैसे दांत दर्द में इसके बीज भी उपयोगी हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। थैंक यू।